कहाँ है चेला? पता नहीं। मॉस्को फरार। कहते हो तो मेरा मॉस्को घर से निकल गया है और हम जा रहे हैं उसकी तलाश में ढूंढने। Come on, let's go. शुगर तो है। सुबह ही सुबह भग गया है दोस्तों, सुबह ही सुबह पता नहीं कहाँ निकल गया। गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, आप सबका स्वागत है तब मॉस्को ब्लॉग में। और हम आ चुके हैं पार्क और आज हमारा टास्क है, आज मैं छुपूंगा और मॉस्को मुझे ढूंढेगा। भाई मॉस्को को घेर लिया है और ओ जी क्या हो गया, ओ जी क्या हो रहा है। गाइस ये जा रहा है अकेले अकेले आगे और हम अभी थोड़ी देर में इसको छोड़ देंगे और हम चुप जाएंगे, फिर देखेंगे जब हमें ढूंढ पाएगा कि नहीं ढूंढ पाएगा। अभी तो अपनी मस्ती में निकलता हुआ जा रहा है, बाद में पता लगेगा कि इसका मालिक तो फरार है। छुपने जा रहे हैं, ये मस्ती मूड में खेलने की, इसे हम चकमा देंगे। अब चकमा ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये देखो। अभी रुक जाओ, इसके फ्रेंड्स लोग आ चुके हैं और ये घूमने जा रहा है और हम रुकेंगे, अब ऐसे चकमा देखेंगे। गाइस मॉस्को जा चुका है अपने आगे और मैं उसे चकमा दे के निकाले आया हूँ साइड में और देखते हैं मॉस्को मुझे ढूंढ पाएगा नहीं ढूंढ पाएगा। मैं साइड वाले रास्ते पर हूँ और ये देखो रास्ता ही रहा। हेलो तो गाइस मॉस्को तो अभी लेट आएगा, घूमने गया है, देखते नहीं देखते ढूंढ पाएगा नहीं ढूंढ पाएगा। जब तक मैं अपनी जिम कर लेता हूँ। और ये देखो मैं चल दिया मैदान में। ये बहुत भारी है गाइस, कुछ रहा है मुझ पे। ये देखो ये खंबा है, लोहे का खंबा, लोहे का। और ये देखो भाई पावर मेरी। और भाई बहुत बहुत भारी है ये, इसे मैं नहीं उठा सकता और मेरी सांस फूल गई। भाई जिम करना इतना आसान नहीं है, लोग समझते हैं कि आसान होता है नहीं। और ये मॉस्को आ गया, मॉस्को आ गया, मुझे ढूंढ लिया मॉस्को ने, मेरे मॉस्को ने मुझे ढूंढ लिया, ढूंढ लिया। मॉस्को आया बेटा। ये बंदे बुला के लाया है पीछे वाला और मॉस्को को घेर लिया है इनने सबने। और मॉस्को तो भाई शेर है, शेर अकेला ही टक्कर लेता है। ये तो बच्चे 1 2 3 4 5 6 7 कुत्ते होता है भाई, मॉस्को अकेला। ये देखो भाई मॉस्को की पावर है, अलग कर देता है, झटका है मॉस्को का, झटका पूरा। ये देखो ऐसे थोड़ी ना कर जाएगा मॉस्को, शेर है शेर। झाड़ दिया अकेले बंदे ने भाई को, चल दिया अपने घर को। चलो मॉस्को, नहीं लड़ाई नहीं बेटा, लड़ाई नहीं, शेर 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 लड़ते। अटैक कर सालों पे, तेल दे अकेला शेर 100 पे भारी। ये तो गीदड़ है, गीदड़ गीदड़ है ये, गीदड़ पेल दे ज्यादा हो तो शेर अकेला ही आएगा, झुंड में तो सुअर आते हैं। चलो कम ऑन लेट्स गो फॉर होम। तो गाइस अब हम चल दिए घर को, ठीक है, बाय। शाम को मिलते हैं, आज शाम को, बाय बाय।